अमरावती एवं परिसर में खास तौर पर रुद्ध महिलाओं को निशाना बनाते हुए उनके साथ राहजनी करने मंगलसूत्र लूटने जैसे घटनाओं को अंजाम देने वाला शातिर लुटेरा पुलिस के हत्थे चढ़ गया राजापेट पुलिस को चंद दिनों में भारी सफलता हासिल हुई इस कार्यवाही में उत्कृष्ट कार्य करने वाले दो पुलिस कर्मचारी समेत राजापेट पुलिस थाने की टीम को पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी ने लगभग तीस हजार रूपए का रिवॉर्ड देने की घोषणा पुलिस आयुक्तालय आयोजित पत्रकार परिषद में की पुलिस ने शातिर आरोपी मनीष जोशी से पुलिस ने शातिर आरोपी मनीष जोशी द्वारा लूटपाट के तीन अपराध कबूल करवाने करुण में सफलता पाई है आरोपी के पास से नगद राशि सोने के गहने मोटरसाइकिल समेत दो लाख तेरह हजार रूपए का माल बरामद किया है इस कार्यवाही में नवीन चंद्र रेड्डी पुलिस आयुक्त अमरावती शहर विक्रम साली पुलिस उपायुक्त परिमंडल दो अमरावती शहर एवं पूनम पाटील सहायक पोलिस आयुक्त डिव्हिजन इनके मार्गदर्शन में राजापेट के वरिष्ठ निरीक्षक सीमा दातालकर गंगाधर जाधव नापोका प्रशांत गिरदे पोलीस कॉन्स्टेबल अमोल खांडेजोड सूरज मेश्राम इनके द्वारा उक्त कार्यवाही की गई है अमरावती शहरातील सर्व नागरिकांना असे आवाहन करते की जे वृद्ध महिला आहेत आपल्या घरात जे वृद्ध नागरिक आहेत वृद्ध महिला आहेत पुरुष आहेत आणि आपण स्वतः महिला फक्त महिलांना सांगते की आपण स्वतः जर अशा प्रकारे जर अनोळखी व्यक्तीच्या सोबत गाडीवर बसून जाऊ नये अनोळखी व्यक्ती जर आपल्याला दुसरा रस्ता सांगत असेल तसंही आपण करू नये ताबडतोब आपण पोलीस स्टेशनला किंवा वन वन टूला कॉल करावा किंवा आपल्या शेजाऱ्यांना घरच्यांना सांगावे आणि या घटनेपासून आपला स्वतःचा बचाव करावा विदर्भ न्यूज केली शोएब खान की रिपोर्ट